बल्कि आपके हुक्म से हुआ है। ये क्या हिमाकत है? ये हिमाकत नहीं योर ऑनर, यही हकीकत है। और अगर 1 मिनट के अंदर आपने अपने जुर्म का इकबाल नहीं किया तो इस बंदूक में जितना लोहा है वो मैं आपके सीने में काट दूंगा। आपको बयान देना होगा, इस भरी अदालत में बयान देना होगा कि ये खून आपने करवाया है। बोलिए बोलिए, वरना मैंने कराया। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार।